डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक। लास्ट ई लेक्चर में अपना मेन टॉपिक क्या चल रहा है? नेचर एंड फंक्शंस ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स। तो इसको एक बार हम क्विक रिकैप कर लेते हैं। तो फर्स्ट फंक्शन और नेचर क्या थी? फैसिलिटेटिंग द सर्च प्रोसेस ऑफ बायर्स एंड सेलर्स। सेकंड क्या है? फुलफिलिंग द इंटरेक्शन प्रोसेस। थर्ड क्या है? एलिविएटिंग डिस्क्रिपेंसी, जिसमें 4 स्टेप्स थे: शॉर्टिंग, एक्यूमुलेटिंग, एलोकेटिंग एंड अशॉर्टिंग। नेक्स्ट फंक्शन क्या है? मार्केट कवरेज एंड प्रोडक्ट अवेलेबिलिटी। नेक्स्ट फंक्शन क्या है? मार्केट डेवलपमेंट। नेक्स्ट टेक्निकल सपोर्ट। नेक्स्ट मार्केट इंफॉर्मेशन। नेक्स्ट इन्वेंट्री मैनेजमेंट। नेक्स्ट रिस्क टेकिंग। नेक्स्ट प्रोवाइडिंग कस्टमर सर्विसेज। यहाँ तक हमारा लास्ट ई लेक्चर में कंप्लीट हो गया था। अब इसके बाद आगे का हम कंक्लूड करते हैं। तो नेक्स्ट क्या है? चैनल फ्लोज एंड कॉज। मीन्स मैन्युफैक्चरर से कंज्यूमर की तरफ जो कुछ मूवमेंट्स होते हैं, उन मूवमेंट्स को ही हम क्या बोलते हैं? फ्लो बोलते हैं। तो इन फ्लोज को हम 3 पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं: डाउनवर्ड फ्लो, अपवर्ड फ्लो और टू वे फ्लो। तो फर्स्ट फ्लो कौन सा आ जाता है? डाउनवर्ड फ्लो। तो वो फ्लो जिसमें जो मूवमेंट होता है वो मैन्युफैक्चरर से कंज्यूमर्स की तरफ होता है, उसे हम कौन सा फ्लो बोलते हैं? डाउनवर्ड फ्लो। सेकेंड, अपवर्ड फ्लो। वो फ्लो जिसमें जो मूवमेंट होता है वो कंज्यूमर से मैन्युफैक्चरर या प्रोड्यूसर की तरफ होता है, उसे हम कौन सा फ्लो बोलते हैं? अपवर्ड फ्लो। थर्ड, वो फ्लो जिसमें एट ए टाइम दोनों तरफ हो सकता है, मैन्युफैक्चरर से कंज्यूमर की तरफ भी और कंज्यूमर से मैन्युफैक्चरर की तरफ भी, तो उसे हम कौन सा फ्लो बोलते हैं? टू वे फ्लो बोलते हैं। तो बेसिकली ये जो 3 टाइप के फ्लो हैं, डाउनवर्ड फ्लो, अपवर्ड फ्लो और टू वे फ्लो, इनको हम आगे 8 बेसिक फ्लोज में डिवाइड कर सकते हैं। तो फर्स्ट क्या है? पजेशन या फिजिकल एक्सचेंज ऑफ गुड्स। तो ये बिल्कुल सिंपल है। ये कौन सा फ्लो होता है? डाउनवर्ड फ्लो। मतलब कंज्यूमर तो गुड्स थोड़ी बनाता है, गुड्स कौन बनाता है? मैन्युफैक्चरर। मैन्युफैक्चरर वो गुड किसको देता है? होलसेलर को। होलसेलर वो गुड्स किसको देता है? रिटेलर को। रिटेलर से वो गुड्स किसके पास आती है? कंज्यूमर के पास। तो जो गुड्स का फ्लो हुआ वो कौन सा फ्लो हुआ? डाउनवर्ड फ्लो फ्रॉम मैन्युफैक्चरर टू कंज्यूमर। तो इसी को ही हम क्या बोलते हैं? फिजिकल एक्सचेंज ऑफ गुड्स। तो जो पजेशन फ्लो है वो कौन सा फ्लो होगा? आपका डाउनवर्ड फ्लो होगा। और इसमें कॉस्ट कौन सी होगी? स्टोरेज और ट्रांसपोर्टेशन की। भाई जब तक गुड्स है मैन्युफैक्चरर के पास है, उसको स्टोर करना पड़ेगा, और जब वो आगे होलसेलर को दे देता है तो ट्रांसपोर्टेशन करना पड़ेगा। अब होलसेलर के पास वो गुड्स जब तक है उसको से स्टोर रखना पड़ेगा, तो स्टोरिंग कॉस्ट आएगी, और जब रिटेलर करता है ऑर्डर तो उसको रिटेलर को ट्रांसपोर्ट करना पड़ता है। क्लियर है? सेकेंड है ओनरशिप। ओनरशिप का मतलब टेकिंग द टाइटल ऑफ गुड्स, उस गुड्स के मालिक बन जाना। तो बेसिकली पजेशन फ्लो और ओनरशिप फ्लो साइमल्टेनियसली होते हैं। साइमल्टेनियस का मतलब एक साथ। जैसे ही आप गुड्स लेते हो आप उसके क्या बन जाते हो? ओनर भी बन जाते हो। तो जो ओनरशिप फ्लो है वो भी डाउनवर्ड फ्लो है। भाई सबसे पहले गुड्स का ओनर कौन था? मैन्युफैक्चरर। फिर मैन्युफैक्चरर से ओनर कौन बना? होलसेलर। होलसेलर से ओनर कौन बना? रिटेलर। और रिटेलर से अब वो मोबाइल फोन आपके हाथ में है जिससे कि आप है आज का ई लेक्चर देख रहे हो, तो उसके ओनर कौन हो गए? आप हो गए। तो जो ओनरशिप का फ्लो है वो भी कैसा फ्लो हुआ? डाउनवर्ड फ्लो। अब पजेशन फ्लो और ओनरशिप फ्लो मैंने आपको बताया साइमल्टेनियसली होते हैं, लेकिन कई बार ये फ्लो अलग अलग भी होते हैं। कब अलग अलग होते हैं? इन टर्म्स ऑफ क्रेडिट। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने फ्लैट परचेज किया तो फ्लैट का आपको पजेशन तो दे दिया जाता है अगर आपने फ्लैट एक क्रेडिट में मतलब लोन में परचेज किया, लेकिन आप उसके ओनर नहीं होते हो। ओनर है बैंक रहता है जब तक कि आप उसका लोन चुकता नहीं कर सकते हो। तो सपोज है आपने 10 साल के बाद लोन चुकता किया, तो पजेशन तो आपको 10 साल पहले मिल गया था, लेकिन ओनर आप उस फ्लैट के 10 साल के बाद बने। तो क्रेडिट की टर्म में इनमें टाइम अलग अलग होता है, लेकिन अगर आपने बाई कैश परचेज किया है तो पजेशन के साथ साथ आप उस फ्लैट के क्या बन जाओगे? ओनर भी बन जाओगे। नेक्स्ट क्या है? प्रमोशन फ्लो। ये भी वन वे फ्लो होगा, और वन वे में कौन सा फ्लो होगा? डाउनवर्ड फ्लो। कंज्यूमर है वो थोड़ी प्रमोशन करेगा। एक गुड्स है मैन्युफैक्चरर ने बनाई है तो मैन्युफैक्चरर ही तो एडवर्टाइजमेंट करेगा।
तो मैन्युफैक्चरर से एडवर्टाइजमेंट है, कंज्यूमर ने देखी, तो मैन्युफैक्चरर है एडवर्टाइजमेंट होलसेलर के लिए भी कर रहा है, रिटेलर के लिए भी कर रहा है, कंज्यूमर के लिए भी कर रहा है। रिटेलर है वो अपनी शॉप की एडवर्टाइजमेंट करता है कि नहीं करता, खुल गया खुल गया खुल गया, आपके शहर अलवर में खुल गया, सारी जरूरत की चीजें एक ही छत के नीचे, तो वो आपका क्या कर रहा है, रिटेलर खुद अपना प्रमोशन कर रहा है, किन के लिए, कंज्यूमर के लिए, कि जितने ज्यादा से ज्यादा लोग अवेयर होंगे उतनी ज्यादा से ज्यादा ही प्रोडक्ट्स की क्या होगी, सेल होगी। तो जो प्रमोशन का फ्लो है वो भी कैसा फ्लो होता है, वन वे, और वन वे में कैसा फ्लो होगा, वो डाउनवर्ड फ्लो होता है। नेक्स्ट क्या आ जाता है, नेगोशिएशन। तो नेगोशिएशन में आपको बता चुका हूं, नेगोशिएशन में दो पार्टी होती है, एक पार्टी हायर एंड से स्टार्ट करती है, एक पार्टी लोअर एंड से स्टार्ट करती है, और बीच में जो म्यूचुअल डिसीजन होता है उसे हम क्या बोलते हैं, नेगोशिएशन बोलते हैं। फॉर एग्जांपल आप स्मार्टफोन लेने गए, तो स्मार्टफोन लेने गए तो जो वहां पर सेल्स एग्जीक्यूटिव है दुकान पर, उसने बोला 16,000 रुपए का है। आप बोलोगे कि नहीं 16,000 तो ज्यादा है, मेरा बजट तो है 13,000 रुपए का है। तो उसने तो 16,000 बोला, आपने 13,000 रुपए बोला, वो बोल के नहीं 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 13,000 में तो नहीं होगा, इतना तो हमारे खुद की बिलिंग नहीं है। आप कहोगे कि नहीं नहीं मेरा तो बजट इतना ज्यादा नहीं है, तो आपसे क्या बोलता है कि भाई ठीक है चलो मैं फाइनली आपको इसको 14,500 रुपए का लगा दूंगा। आप क्या कहते हो, नहीं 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 मेरा तो 13,000 है, मैं इसके 14,000 से ज्यादा नहीं दे सकता हूं। तो कहता है कि नहीं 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 ज्यादा से ज्यादा मैं 250 रुपए और छोड़ दूंगा, तो 14,250 रुपए का। तो आप भी उस पर क्या कर देते हो, एग्री कर देते हो। तो आपने तो 13,000 से स्टार्ट करते हुए 14,250 पर आए। जो है मैन्युफैक्चरर की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव या रिटेलर की तरफ से जो रिप्रेजेंटेटिव था उसने 16,000 से स्टार्ट कर वो 14,250 पर है, और म्यूचुअली वो ऑर्डर फाइनल हो गया। तो उसे हम क्या बोलते हैं, नेगोशिएशन। तो अब आप खुद बताओ, क्या कंज्यूमर ही रिटेलर से नेगोशिएट कर रहा है या खाली रिटेलर ही कंज्यूमर से नेगोशिएट कर रहे हैं, दोनों एक दूसरे से नेगोशिएट कर रहे हैं। तो नेगोशिएशन कैसा फ्लो होगा, टू वे, डाउनवर्ड भी होता है और अपवर्ड भी होता है। नेक्स्ट क्या है, फाइनेंसिंग, मतलब उधार में देना। तो ये भी कैसा फ्लो होता है, टू वे फ्लो होता है। कई बार होलसेलर के पास पैसा नहीं है तो वो मैन्युफैक्चरर से सामान को उधार में या क्रेडिट में ले लेता है। उसने 1,000 यूनिट्स हैं वो मैन्युफैक्चरर से ले ली और पैसा बाद में देगा। तो इस केस में मैन्युफैक्चरर ने होलसेलर को क्या कर दिया, फाइनेंसिंग कर दिया, क्योंकि होलसेलर को प्रोडक्ट की जरूरत थी, अभी उसके पास पैसा नहीं था। कई बार क्या होता है कि रिटेलर है, उसको अभी प्रोडक्ट की जरूरत नहीं है, लेकिन होलसेलर को है पैसे की जरूरत है, तो होलसेलर रिटेलर से बोल देता है कि आप मुझे अभी एडवांस में 50,000 रुपए दे दो, जब आपको मैं आप मुझे ऑर्डर दोगे तो उस टाइम पर मैं आपके इस पैसे को क्या कर लूंगा, एडजस्ट कर लूंगा। तो उस केस में रिटेलर ने किसको फाइनेंस किया, होलसेलर को फाइनेंस किया, और पहले वाले केस में मैन्युफैक्चरर ने किसको फाइनेंस किया था, होलसेलर को। तो जो फाइनेंसिंग है वो भी कैसा फ्लो है, टू वे, डाउनवर्ड भी होता है और अपवर्ड भी होता है। नेक्स्ट, रिस्क टेकिंग। तो रिस्क जो फ्लो है वो कैसा फ्लो होगा, वन वे फ्लो होगा। वन वे फ्लो में भी वो कौन सा फ्लो होगा, आप जैसे नीचे मैं आपको डायग्राम समझाऊंगा, डाउनवर्ड फ्लो होगा। सबसे पहले प्रोडक्ट किसके पास होता है, मैन्युफैक्चरर के पास। तो वो प्रोडक्ट खराब हो जाए, उस प्रोडक्ट का ऑब्स्टेकल हो जाए, जो वेयर हाउस है उसमें आग लग जाए, तो ये सारी की सारी चोरी हो जाए, ये सारी की सारी रिस्क किसके पास है, मैन्युफैक्चरर के पास। फिर मैन्युफैक्चरर ने वो सामान होलसेलर को दे दिया, तो अब ये सारे रिस्क किसके पास आ गई, होलसेलर के पास। होलसेलर ने वो सामान रिटेलर को दे दिया। अब रिटेलर की दुकान है, उसमें टूथपेस्ट रखे हुए हैं, उसमें है शैम्पू पाउच रखे हुए हैं, या फिर कोई मोबाइल स्टोर है जिसमें मोबाइल फोन्स रखे हुए हैं, एसेसरीज रखे हुए हैं, उसमें आग लग जाती है, चोरी हो जाती है, तो ये सारी की सारी अब रिस्क किसकी हो गई, रिटेलर की हो गई। और रिटेलर से आपने उस प्रोडक्ट को परचेज कर लिया। अब आपके पास मोबाइल फोन था, मोबाइल फोन है, आप अब लॉकडाउन के टाइम पर छत पर सेकंड फ्लोर पर बात कर रहे थे, एकदम से हाथ में स्लिप हो गया, नीचे जमीन पे गिर गया, तो मोबाइल की स्क्रीन टूट गई, मोबाइल का डिस्प्ले खराब हो गया, तो वो रिस्क किसकी थी, एज ए कंज्यूमर हमारी रिस्क थी। तो रिस्क भी कैसी होती है, फ्लो वन वे, और ये कौन सा फ्लो होगा, डाउनवर्ड फ्लो होता है। और लास्ट है ऑर्डरिंग और पेमेंट फ्लो। तो जो ऑर्डरिंग एंड पेमेंट फ्लो है ये भी वन वे फ्लो होता है, लेकिन ये कौन सा मूवमेंट होगा, अपवर्ड फ्लो होगा। क्यों, सबसे पहले कंज्यूमर क्या देगा, ऑर्डर देगा। कंज्यूमर किसको ऑर्डर देता है, रिटेलर को, ठीक है ना। तो रिटेलर आगे किसको ऑर्डर देता है, होलसेलर को।
होलसेलर आगे किसको ऑर्डर देता है? मैन्युफैक्चरर को। ये थोड़े कि जब तक होलसेलर ने ऑर्डर दिया नहीं, मैन्युफैक्चरर ने जबरदस्ती उसको सामान दे दिया। चंद्रकिशोर ने ऑर्डर दिया नहीं है, मॉडर्न हुंडई वालों ने जबरदस्ती उसके घर पर i20 कार भेज दी थोड़ी, और कह रहे कि अब तो कार आपको भेज दिया, आप पैसे दो। तो चंद्रकिशोर ने ऑर्डर दिया तभी तो उसको क्या दी? i20 गाड़ी दी। तो कैसा फ्लो हुआ ये? वन वे। और वन वे में कौन सा फ्लो होगा? अपवर्ड फ्लो होगा। इसी तरह पेमेंट, भाई प्रोड्यूसर तो आपको गुड्स दे रहा है तो वो डाउनवर्ड हुए, और आप पेमेंट दे रहे हो तो वो कौन सा फ्लो होगा? वो अपवर्ड फ्लो होगा। तो जो एज ए कंज्यूमर है, आपने मोबाइल फोन परचेज किया तो आपने पेमेंट किसको दिया? रिटेलर को। रिटेलर ने होलसेलर से है मोबाइल फोन परचेज किए हुए थे तो उसने पेमेंट किसको दिया? होलसेलर को। इसी तरह होलसेलर ने मैन्युफैक्चरर से मोबाइल फोन परचेज किए थे तो उसने पेमेंट किसको दिया? मैन्युफैक्चरर को दिया। तो जो ये फ्लो है, पेमेंट फ्लो और ऑर्डरिंग फ्लो, ये वन वे फ्लो होगा। और वन वे में कौन सा फ्लो होगा? अपवर्ड फ्लो होगा। तो ये जो आपको बताया था अभी फ्लो वाला, उसका डायग्राम है, देख सकते हो आप। लेफ्ट साइड में मैन्युफैक्चरर है, राइट साइड में कंज्यूमर है, और मिडिल में होलसेलर्स और रिटेलर्स हैं। तो फर्स्ट है पोजीशन, तो फिजिकल एक्सचेंज, तो इसमें एरो किसकी तरफ से बने हुए हैं? मैन्युफैक्चरर से कंज्यूमर की तरफ, तो ये वन वे फ्लो होगा और डाउनवर्ड फ्लो होगा। सेकंड है ओनरशिप फ्लो या टाइटल ट्रांसफर, ये भी मैन्युफैक्चरर से कंज्यूमर की तरफ एरो बन रहे हैं तो ये भी वन वे है और कौन सा है? डाउनवर्ड है। नेक्स्ट है प्रमोशन, ये भी मैन्युफैक्चरर से एरो मिडिलमैन और मिडिलमैन से एरो कंज्यूमर की तरफ बन रहे हैं तो ये भी कैसा फ्लो है? वन वे। और वन वे में कौन सा फ्लो है? डाउनवर्ड फ्लो है। नेक्स्ट आप देखोगे नेगोशिएशन, नेगोशिएशन में टू साइड एरो बन रहे हैं तो इसका मतलब ये कैसा फ्लो है? टू वे। मैन्युफैक्चरर से होलसेलर रिटेलर और होलसेलर रिटेलर से कंज्यूमर, और रिवर्स भी होगा, कंज्यूमर से होलसेलर रिटेलर और होलसेलर रिटेलर से मैन्युफैक्चरर। नेक्स्ट रिस्क, तो ये भी वन वे फ्लो है और वन वे में कौन सा फ्लो है? डाउनवर्ड फ्लो है। मैन्युफैक्चरर से रिस्क होलसेलर, होलसेलर से रिस्क रिटेलर, और फिर रिटेलर से रिस्क कंज्यूमर। और जो लास्ट के टू फ्लोज हैं ऑर्डरिंग एंड पेमेंट, तो आप ये देखोगे कंज्यूमर ने ऑर्डर किसको दिया? होलसेलर को, तो इसमें एरो रिवर्स में लग रहा है। रिटेलर ने किसे ऑर्डर दिया? होलसेलर को, और होलसेलर ने किसे ऑर्डर दिया? मैन्युफैक्चरर को। इसी तरह जो पेमेंट है इसमें भी कंज्यूमर ने पेमेंट किसे दिया? रिटेलर को। रिटेलर ने पेमेंट किसे दिया? होलसेलर को, और होलसेलर ने पेमेंट किसे दिया? मैन्युफैक्चरर को। तो ये भी वन वे फ्लो है, लेकिन ऑर्डरिंग और पेमेंट है वो वन वे में अपवर्ड फ्लो है। तो इसी के साथ ही आपका ये जो टॉपिक है नेचर एंड फंक्शंस ऑफ मार्केटिंग चैनल से कंप्लीट हो गया। तो एक तो आज अपन ने क्या पढ़ा है? डिस्ट्रीब्यूशन चैनल की मीनिंग, डिस्ट्रीब्यूशन चैनल की डेफिनेशन, चैनल मेंबर्स एंड देयर रोल्स, और नेचर एंड फंक्शंस ऑफ मार्केटिंग चैनल्स। ओके, थैंक यू वेरी मच। स्टे होम, स्टे सेफ।